ये देखो अल्लाह उसके काट लिया टांग में यार। ये चेक कर कुत्ते ने। इसको उठाओ, इसको हॉस्पिटल की ज़रूरत है यार, इसको हॉस्पिटल लेके चल। तो यार मैं आप लोगों को बताऊं यार, मौसम काफ़ी ज़्यादा अच्छा और काफ़ी ज़्यादा खुशगवार हुआ था। तो मैंने सोचा क्यों ना व्लॉग शूट करूं। लेकिन जो मेरे 4 साथी थे जो यहाँ गांव में घूमने आए हुए थे, तो यार उन्हें पता लगा कि गांव में कोई हैवी ब्लू डॉग लेके चल इसको लेके चल। जो गांव में हैवी ब्लू डॉग घूम रहा है ना, ये किस चप्पल तो उठाओ किसकी है ये? दिखाओ जो गांव में हैवी ब्लू डॉग घूम रहा है उसने हमारे एक साथी पर हमला कर दिया है और काफ़ी ज़्यादा उसकी वजह से हमारा साथी